ले व्यूअर्स, जब भी आपके घर में कोई जानवर किसी के नए आए, हमेशा उनको सेपरेट पहले डालें ताकि वो सही तरीके से खुराक ले लें। ये फर्स्ट टाइम खाने लगी हैं मेरे ख्याल से इस तरह की रोटियां। हमेशा याद रखिएगा, गीली रोटियां भिगो के खिलाने से ना जानवर वो फूल जाते हैं, मोटे मोटे हो जाते हैं। तो अब क्या करें, मैंने शॉपर भी रखा है ताकि ये साफ़ सुथरे तरीके से खाएं, मगर नहीं, जानवर हैं अपने तरीके से खाएंगे ये। और मैंने ये पतीली, बड़े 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 पतीले भर के इनको रोटियां भिगो के डालनी होती हैं, और इसमें ऑयल भी नज़र आ रहा होगा आपको, ठीक है। और ये सबको अगर मैं डाल देता, अगर इन सबको डाल देता मैं ये, तो इन्होंने बजाय तबाही मचा देनी थी। अब वो जानवर नए आए थे, पहले उनको खिलाऊंगा, फिर बाद में इनको खिलाऊंगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।